जा रहे हैं आज केमाड़ी, देखते हैं क्या लगता है, आपको बताते हैं इंशाल्लाह। जा रहे हैं केमाड़ी। नासिर साहब कासिम भाई, सब कितने वाला, राजा भाई, रहीम भाई, मुराद भाई, अफजल खान, दिलावर खान, बड़ा शिकार केमाड़ी। असली बड़ी खाते हैं। ये धूप से बचाव के लिए मेकअप हो रहा है। जा रहे हैं अब्बासी कोड़ा की तरफ और तैयारी जारी है। पानी माशाल्लाह, पानी का जवाब देखो भाई। अरे बड़ा बेड़ा गया क्या? घिंगड़ा आ गया भाई, इधर भी घिंगड़ा जबरदस्त। वो तो वीडियो का अच्छा दाना है, जबरदस्त दाना निकाल रहे हैं राजा भाई भी। क्या है, हाँ माशाल्लाह अच्छा दाना है, साइज तो अच्छा दिख रहा है। समंदर में देखो दूर से दिख रहा है, खूबसूरत दाना है। क्या है, नहीं कपड़तान माशाल्लाह। क्या है माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये खूबसूरत पुकिया बता ना राजा भाई, ये खूबसूरत पुकिया फहीम भाई ने पकड़ा, जबरदस्त दोनों पकड़ा था। फहीम अब्बला दाना जबरदस्त, दो फहीम भाई ने, वाह पुकिया खूबसूरत पुकिया। राजा भाई पे से दाना निकलते हुए क्या हो रहा है भाई? माशाल्लाह पुकिया खूबसूरत पुकिया पिरा है। राजा भाई दाना निकलते हुए फिर ये आ रहा है पुकिया। माशाल्लाह था ना, जबरदस्त। राजा भाई एक बार फिर दाना निकालते हुए माशाल्लाह। हाँ अभी इस मरतबा तो मुल्ला लग रहा है, काला है, मुश्का है, मुल्ला माशाल्लाह माशाल्लाह। मुल्ला आ गया, मुल्ले शुरू हो गए केमाड़ी में, रहमानगढ़ के सामने ही लगता है। फहीम भाई को दाना निकल लगा है, वो बता रहे हैं कि अच्छा दाना है, तो अपना दाना छोड़ के इसकी वीडियो बना रहा हूँ। आपका दाना निकालें हम? नहीं अपना दाना हम खुद निकाल देंगे। अभी ये निकालने क्या है, शाम तो नहीं निकाला, पेटन है, बड़ा है माशाल्लाह। निकाला 200 रुपये किलो है। सुबह गट टेडर रवे का ये खर्ची लगे ना उचते का तो उचते का लगता आ गया मुराद भाई को, लगता है अच्छा दाना है। माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या है उछत का लग उछत का तो जबरदस्त साइज। बताना साइज बताना राजा भाई। अच्छी पुकिया, अच्छा साइज का पुकिया माशाल्लाह। ये
दो भाई, ये भाई दानिश भाई ने दो निकाले। दो। ये उस्ताद ने दाना पकड़ा, ओके तो ये दाना है। पहले निकाला था अभी हमारा जो है ना ये माशाल्लाह वह है कपड़ता, हाथ में कपड़ता, वही का ना। दूसरा तीसरा दाना माशाल्लाह। तो ज़बरदस्त राजा भाई के दाना है फिर, बहुत ज़बरदस्त। ये उस्ताद ने माशाल्लाह निकाला था ना, बकरा है बकरा। अच्छा वाला पकड़ा है। अच्छा कपड़तान है ज़बरदस्त माशाल्लाह। कासिम भाई ने पकड़ा दाना कपड़तान। साबुन दे बच्चे जमानुम दे बच्चे हाँ वैसे मख वाखा है वैसे। बहुत है गजब है। क्या खलीलू माशाल्लाह दाना निकाल रहे हैं कपड़तान माशाल्लाह। जबरदस्त दाना है माशाल्लाह। मुझे भी लगे 9-10 दाने तो लगे हैं माशाल्लाह इस तरह के, ज़बरदस्त। ये राजा भाई निकाल रहे हैं, दो कैमरे लगाए हुए हैं। दो कैमरे हैं, कपड़तान भी फिर दो ही है। हाँ माशाल्लाह। अच्छा ये जोड़ा ये तुमने दोनों पकड़ लिए यार राजा भाई। ज़बरदस्त जोड़ा मेरा डोर ले आया। ज़बरदस्त। उस्ताद दाने निकालते हैं और ये माशाल्लाह ज़बरदस्त दाना है, साइज अच्छा है, बेहतरीन। आज की वीडियो मारता है ना उस्ताद लग रहा क्या हाँ देता है। दाना पकड़ा ज़बरदस्त। ये कौन है? इसे पहचानो। हाँ राजा भाई का शिकार, अच्छे दाने माशाल्लाह। ये राजा भाई वो है दाना है कहीं में दगा दाना है दाना बचा दे तू ना बचा जबरदस्त दाना अफसर खान। दो बकरे माशाल्लाह, दो बकरे। अभी शाम हो गई है। दिन का ये पूरे दिन का शिकार है तकरीबन, और केमाड़ी में इतना ख़ास शिकार नहीं है, साइज़ भी थोड़ा कमज़ोर से आए थे, बस गुजारे वाला बोल सकते हैं, फ्राई वाला। और तकरीबन हर साथी ने इतना शिकार किया है कि बस घर का काम चल सकता है। अच्छा खासा शिकार भी हुआ है, पर ये साइज़ थोड़ा छोटा साइज़ है। जिस तरह रेमान गोट में शिकार होता है, जिस तरह शरना पे शिकार होता है, तो उसकी बनिस्बत बहुत छोटा साइज़ है। तो ये देख सकते हैं, ये शिकार है। आपको बता, ये शिकार है एक साथी का। ये देख सकते हैं आप, कपड़तान लगे हैं, छाया लगी है, और ये कपड़तान बहुत ज़्यादा रखते हैं, छाया कपड़तान। कुछ इक्का दुक्का धनिया लगे हैं, एक दाना मुश्किल लगा है। और ये मेरा शिकार है जो मैंने किया है। तो ये भी अच्छे खासे माशाल्लाह तकरीबन 23-24 दाने थे है। और ये कुछ और साथी ने किए हैं, ये मेरे। बस अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।
ये वॉइस ओवर जो है मैं मजबूरी में रख रहा हूँ, कॉपीराइट क्लेम आ गया था यूट्यूब की वजह से, पता नहीं किस वजह से आया। मैंने तो साउंड जो लगाया नो कॉपीराइट का था, मगर फिर भी अल्लाह हाफिज़ भाई।